सो हे गाइस, वेलकम टू माय चैनल। सो गाइस, आज की इस वीडियो पे हम एक छोटा सा अनबॉक्सिंग करेंगे वो कि एक चार्जर की केबल। दोस्तों, अगर आप इसको लेना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर इसका लिंक दे दूंगा, आप यहाँ से जाकर इसको ले सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।